जी अस्सलाम वालेकुम। माशाल्लाह माशाल्लाह फुल ब्लैक में माशाल्लाह नर आ गया जी। ब्रीडर क्वालिटी वाला बच्चा डबल हड्डी में माशाल्लाह तोते जैसा फेस है माशाल्लाह। 45-46 हाइट करने वाला बच्चा डबल हड्डी में तकरीबन 6 माह एज है माशाल्लाह। चेक कर लें जी, कमाल की चीज माशाल्लाह। वाइट आइज है माशाल्लाह, कन्ना दी लंबाई चौड़ाई और माशाल्लाह कमाल की चीज है माशाल्लाह। चीज और चीज की क्वालिटी चेक कर लें, कमाल का बच्चा है जी माशाल्लाह। छोड़ दें, ब्रीडर क्वालिटी वाला बच्चा है जी।